हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। सो गाइस, आई होप कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो आज मैं बताने वाला हूँ, हमारे हाथ में ये मॉडल है ओप्पो F19 Pro। दिखाना चाहूँगा, आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा ब्रेक है इसका। ग्लास टूटा हुआ है, टच ग्लास ऊपर बिल्कुल ही। सो गाइस, इसे मैं गर्म कर लिया हूँ ऑलरेडी। ये बैक पैनल जो होता है, ये बैक ढक्कन, इसको मैं गर्म कर लिया हूँ। अब इसे मैं ओपन करूँगा। देखिए, वीडियो ग्लास तक बनेंगे, आपको ये पता लगेगा कि इसका ग्लास कैसे चेंज करेंगे हम, टच ग्लास को। बहुत ही इजीली गर्म करने पे बाहर आ जाता है ये, तो आप देख सकते हो। मैंने इसे खोल दिया, इसके पेज रिमूव कर दिया, खोल दिया। और दूजा टूल कदो एक और सीगा जड़ा चाइना आगे पे होना। सो गाइस, पहले मैं इसे ओपन कर दूँ। चाहूँगा थोड़ा टाइम लगता है इसे ओपन करने में, पेच लगा हुआ है। और ये फोल्डर जो है एलईडी फोल्डर है, रिफ्लेक्टर का कोई मामला नहीं है इसमें, 100% एलईडी है। जो भी होगा लाइव देख सकते हो आप। वीडियो में स्किप बिल्कुल नहीं करना दोस्तों, समझ नहीं आएगा आपको। वीडियो को पूरा देखिए। मैं खोल चुका हूँ इसे, इसके क्रोम को खोलना है। बैटरी डिस्कनेक्ट करनी है इसकी केबल। ये रहा डिस्प्ले पत्ता, इसे भी हम कर देते हैं। और ये रहा रिंग। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए, आपको पता लगेगा, क्योंकि वीडियो आप में देखोगे तो समझ में नहीं लगेगा। एक्चुअली मैंने आप देख रहे हो, मैं इसका पत्थर ही निकाल दूँगा बाहर से। डिस्प्ले निकालना आसान है, आराम से निकाल सकूँ।
इसके मदरबोर्ड को भी बाहर निकालने से बेहतर रहेगा, क्योंकि टूटा ज़्यादा हुआ है होल्डर। तो हम इसके सारे दोस्तों, ये वीडियो में आपको कहीं भी ऐसा कुछ नज़र नहीं आएगा जहाँ पे मैं आगे खींच के वीडियो बनाया हूँ या बीच में कट करके या रोक के, सब कोई नहीं है। वीडियो लंबी हो सकती है बट आपको इसे पूरा देखना होगा। कैमरे को भी क्रोम से अलग कर देता हूँ ताकि दिक्कत ना हो। कैमरा भी हमने निकाल लिया है फाइनली। अब इसे हम थोड़ा सा हीट करना पड़ेगा। पतला सा पेपर लेना है, ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए। जो हमारे ओसी पेपर से निकलता है जो पेपर बहुत ही वीक होता है, तो मैं उसको इस्तेमाल करूँगा। ये देखिए बहुत ही प्यार से इसे निकालना आता है। ये एलईडी फोल्डर है, इसलिए मैं इसके ऊपर फालकोन मार दिया, वरना इस पर मैं रिफ्लेक्टेड वाले फोल्डर पे नहीं मारता। वो तो आप लोग को भी पता ही होगा। आपके पास एक सुई होना चाहिए, ब्रिज से ब्लेड वाला वो डब्बा दे रखा। तो पास ब्लेड है ना उधर। तो हम ये ब्लेड यूज़ करेंगे, ब्लेड बहुत ही इजीली बाहर आ जाएगा। और इस पर थोड़ा सा ग्लू लगा के इसको हम थोड़ा हीट कर लेंगे। तो गाइड्स, मैंने इसको गर्म कर लिया है और इसको साइड से मैं इसके छोटे छोटे जो टुकड़े हैं ग्लास के, उसको मैं लाइट करना चाहूँगा। सभी आप देख रहे हो, ये देख सकते हो आप। देख सकते हो यहाँ पे जगह बन गया है
और इसमें हम कार्ड डालेंगे। जो ये पेपर है इसके अंदर देख सकते हो इजीली इसके साइड से पेपर मैंने डाल दिया है, और तो इजीली अब इससे हम बाहर निकाल लेंगे। इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा हमें ग्लू का। और दोस्तों ध्यान रखना है कि जो एलईडी फोल्डर है उसे हम ज़्यादा गर्म ना करें तो ठीक रहता है, वरना हमारा फोल्डर फ्यूज़ होने का डर ज़्यादा रहता है। यार जल्दी कर दो भाई, जाना नहीं नहीं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਦੁਪਹਿਰ ਤੱਕ ਜਾਣਾ, ਥੋੜਾ ਜਲਦੀ ਬਾਅਦ ਕਰਿਆ ਤੇ ਕੈਮਰੇ ਸਾਫ ਕਰ ਦਿਓ ਥੋੜੇ ਯਾਰ। ਕਿੰਨੇ ਵੇ ਤੱਕ ਫੇਰ ਵੀ ਐਸਟੀਮੇਟ नहीं नहीं ना बस घंटा लगना पूरी गया फिर भी ना जल्दी साढ़ा भाई कर दिया। आप देख रहे हो इसे हम से कार चला रहे हैं, हमें बिल्कुल धक्का नहीं करना दोस्तों, जोर ज़बरदस्ती नहीं करना है, बहुत ही ईजिली बाहर आएगा, आप आराम से निकालोगे तो, जल्दबाजी नहीं करनी है बिल्कुल भी। देख रहे हो बिल्कुल ईजिली निकल रहा है। और नीचे जब कार्ड लेके आना तो पत्ते का ध्यान रखना होता है, तो आपको पता ही होगा। यहाँ पे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है नीचे की तरफ।
ऑलरेडी फोल्डर बाहर आ चुका है। सो गाइस सबसे पहले तो हम इसे चेक करेंगे कंडीशन क्या है इसकी। माफ़ी चाहूँगा, इसमें टाइम लगता है। अगर प्रॉपर तरीके से काम करोगे तो उसमें टाइम लगता है। दोस्तों हमें पहले तो इसकी स्क्रीन को चेक करना है। सो गाइस देख सकते हैं होल्डर हमारा बिल्कुल ओके है। तो गाइस हम इस पे अब एक ग्लास गार्ड लेंगे। सबद सबद एक टूटा ग्लास गार्ड दे। देख सकते हो ओके। से धागा मारना है इसके डिस्प्ले में। मशीन रखी है भाई, एक बारी चला तो दिता होया सैट, बाकी पता की है बैटरी दी भी दिक्कत हो सकती है। भाई फिर आप फोल्डर दा की करिए। उदा बैटरी दा हल कर दिता होया, एक बारी लै जाओ। मदरबोर्ड क्या हो नहीं नहीं अपने वालों कह रहा थानू मैं बैटरी वैसे ਉਹਦਾ ਹੀ ਫੋਨ ਆ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਮਦਰਬੋਰਡ ਕਹਿਤਾ। ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਕੀ ਲਊਗਾ? ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਮਦਰਬੋਰਡ ਪੈ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹ 10000 भाई एक बार लै जूगा, चला के देखोगा, शायद इस बारी नहीं दिक्कत। हाँ जी हाँ जी केड़ा भाई दा वोट रेट आया सी।
गाइड्स देख रहे हो आप, इसे हम उल्टा करके धागा मार रहे हैं क्योंकि ये आगे ग्लास बहुत ही ज़्यादा ही ब्रेक है। गो। सो गाइस अब धागा मार दिया हमने, एक बार फिर से चेक कर रहे हैं। सही है ये, डिस्प्ले बिल्कुल ओके है। चलो वैसे इसे अब साफ करके देखते हैं। इस पर हम थोड़ी देर एक ग्लू रिमूवर को लगा के छोड़ देंगे। सिर्फ 5 मिनट हम ऐसे ही छोड़ देंगे। और यहाँ पे सॉरी माफ़ी चाहूँगा, तो साफ करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है, तो गाइस मैं वीडियो को थोड़ा पॉज कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए, क्योंकि इसमें बहुत टाइम लग सकता है, क्योंकि ये जो ग्लू लगी हुई है बहुत ही हार्ड है। देख सकते हो ये साफ हो चुका है। सो गाइस अब हम इस पे ग्लास लगाएंगे। सो गाइस फोल्डर हमारा तैयार हो चुका है।
से फोल्डर हमारा तैयार हो चुका है और अब हम इसे चेक करके आपको बताना चाहूँगा। जैसा कि देख रहे हो ओसी वाला ग्लास था F19 Pro, तो पंचिंग करके फोल्डर तैयार कर दिया दोस्तों। ये जैसा कि आप देख रहे हो बिल्कुल ओके तैयार हो चुका है हमारा फोल्डर। सो दैट्स थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में।